क्या आप जानते हैं मच्छर की ये भैन भैन आवाज क्यों आती है? आप जान के हैरान हो जाओगे कि एक मच्छर सिर्फ 1 सेकंड में 300 से 600 बार अपनी पंख हिलाती है, जिससे ये भैन भैन आवाज आती है। आप ये जान के हैरान हो जाओगे कि सिर्फ फीमेल मच्छर ही इंसानों को काटती है, क्योंकि फीमेल मच्छर को अंडे बनाने के लिए खून की जरूरत होती है और बीमारियां भी यही फीमेल मच्छर बहुत तेजी से इंसानों के बीच फैलाती है। मच्छर को दुनिया के सबसे डेडलिस्ट एनिमल मानी जाती है। ये मच्छर मोस्टली 3 तरह के बीमारियां फैलाती है, मलेरिया, डेंगू और जिका वायरस। और इन्हीं बीमारी से सबसे ज्यादा लोग मारे जाते हैं। दुनिया भर में 3500 से ज्यादा स्पीसीज पाई जाती है मच्छर के, और इनमें से 2 स्पीसीज को सबसे डेंजर मानी जाती है, एक एनोफिलस और दूसरा एडिस स्पीसीज। एक मच्छर की वजन 2.5 मिलीग्राम होता है और ये अक्सर खारे पानी में अंडा देती है और एक ही बारी में 100 से 300 अंडा देती है। और आखिर में एक बात यह है कि जो मेल मच्छर है वो इंसानों को नहीं काटते और ये खून भी नहीं पीते, ये सिर्फ फूलों की रस पीते हैं।